अरे भाई देखो ये परेशान हो गई ना, एडिटिंग हो रहा है ना कुछ हो रहा है इससे। अरे मैम क्या यूज क्या करते हो आप एडिटिंग? मेरे को एडिटिंग के लिए चाहिए, गेमिंग के लिए चाहिए, सारी चीजों के लिए चाहिए। आपके पास क्या क्या है ये मुझे बताइए। क्या कर दिया मैम? वैसे बजट क्या आपका? मेरा 60 to 70,000 बजट है। आप इतना बेस्ट क्या दे सकते हो मुझे बताइए। तो मैम देखो 60 to 70,000 में आपको मैं करवा के दे दूंगा। i5 13 जनरेशन का प्रोसेसर मिल जाएगा आपको, B760 विद वाईफाई मदरबोर्ड मिल जाएगा, रैम आ जाएगी इसमें 16GB, 512GB SSD, ग्राफिक कार्ड RTX 3060 मिल जाएगा, गीगाबाइट की तरफ से आने वाला 4 फैन गेमिंग कैबिनेट, ये 750 वॉट की पावर सप्लाई और ये कीबोर्ड माउस आपको हमारी तरफ से फ्री मिल जाएगा। फ्री मिलेगा? हाँ मैम 60,000 में आपको करवा के दे दूंगा पूरा पीसी बिल्ड। सिर्फ 60,000 में? सिर्फ 60,000। थैंक यू सो मच। और अगर कुछ लोगों को चाहिए कि एकदम कम रेंज में, तो अपना सबसे कम रेंज क्या होने वाला है ये बता दीजिए। कम रेंज मैम गेमिंग पीसी स्टार्ट हो जाता है 20 to 25,000। 20,000 से स्टार्ट होता है? 20,000 से आपको मिल जाएगा, जिसमें आप गेमिंग नॉर्मल एडिटिंग वगैरह कर सकते हैं। ओके तो सो गाइस डिस्प्ले पर नंबर आ चुका है, कैप्शन में एड्रेस है, फटाफट से विजिट कीजिए इन्फिनिटी गैजेट।